हेलो, गुड मॉर्निंग। सुबह हो गई, अब हम लोग चले डेहरी ऑन सॉन्ग कुतला भवानी। और इसमें बहुत सारे क्रिएटर लोग भी हैं और इस हालत में जा रहे हैं जो हम बता नहीं सकते। हमें तो सीट मिल गई, हमारे पास बहुत सारे हाथ पैर भी हैं, लेकिन फिर भी हम लोग विकलांग बोगी में घुसे हुए हैं। और देख लीजिए, एक वहाँ है जो सबसे ऊपर एकदम कमिटी से अलग है। अब ये है बिंदु अग्रवाल, ध्यान से पहचान लीजिए, मुंह नाक ढक के, जिनको सीट भी नहीं। और उधर उनका कैमरामैन जो बेचारी मुंह दिखाने लायक नहीं है। इधर है ये बेचारे को डॉक्टर गुलू सिंह चेकअप के लिए एक डॉक्टर को भी हमने साथ में रखा, किसी को कोई कष्ट ना हो। और वो देखिए बिंदु अग्रवाल